तो गाइस इसमें ये सामान निकला है हमारा थर्मोस्टेट में। इतना ही बहुत सारे बहन के बहुत सारे में देखो, ये देखो, ये आइटम था इसके अंदर, ये इसके अंदर था, ये था, ये है, ये सारा सामान इसी का है। तुम लगा लो कितना सामान निकलता है इसमें। इसे अलग अलग करके बेचे ना 2-3 लाख का बिक जाएगा भाई। 2-3 लाख का तो आराम से निकल जाएगा ये वहाँ। बहुत माल है यार। इसके स्प्रिंग अलग बिकता 50 रुपये में। ये वाला स्प्रिंग 150 रुपये का है। ये वाली पिन 350 रुपये की है। ये वाला स्प्रिंग 250 रुपये का है। ये बहुत सॉरी का। ये भी होगा 150 रुपये का। तो ये भाई साहब 100 रुपये का। चलो 100 रुपये का ये यार। ये लुलिया दबाने वाला होता है।